हेलो क्लास फिफ्थ। आज हम एक बहुत ही मज़ेदार कहानी पढ़ेंगे। इस कहानी का नाम है हकीम की हिचकियाँ। इसकी ऑथर है सदाफ सिद्दीकी। इसकी इलस्ट्रेटर है स्टूडियो बबाकी और इसको ट्रांसलेट किया है स्वकता सेन पिलाई ने। इसको पब्लिश करा है प्रथम बुक्स ने। चलिए कहानी में पढ़ते हैं। तंग गलियों वाला सब्जी बाजार, दोनों ओर ढेर सारे मुरब्बे और अचार। मर्तबानों में चूरन, शरबत और दवा मिलाते थक गए हकीम साहब सुबह से मरीज संभालते। ये आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर है हकीम की दुकान और यहाँ पे वो है मरीजों की देखभाल करते हैं। शाम तलक सूख चुके थे हकीम साहब के होंठ, ऊपर से पेट में जैसे गरजते बादलों की चोट। एक आध गिलास पानी काम करता करामती, पर रमजान में इफ्तार की शाम आते आते ही आती। सोडा वाले के सीने में देख धड़कते दिल की रफ्तार, हकीम को लगा थोड़ी सुस्त थी दिल की खटाराकार। सफेद मिर्च वाली दवा देने के लिए जो ही बढ़ाया हाथ, अंदर से उठ रहे एक बुदबुदे ने मचाया उत्पात। हिच हिच हिच, कैसा है भाई ये तूफान, मैं सांस रोकूं या खींचूं अपने कान। हिच हिच हिच, हिचकियां आई और गई, ये तो आफत थी बिल्कुल नई। देखकर मछली वाली की पीली पड़ गई आंख, लिख दिया नुस्खा कि ले ले सरसों की फाक। हिच हिच हिच, कैसा है भाई ये तूफान, सांस को रोके जनाब और खींचे अपने कान। मिठाई वाला हकीम को दिखाने आया छाती के मस से, हल्दी पोटली से टकोर का इलाज आया उसके हिस्से। हिच हिच हिच, कैसा है भाई ये तूफान, सांस को रोके जनाब या खींचे अपने कान। फटाक, सब्र रखो मत करो उह आ, हकीम साहब जोड़ रहे थे सब्जी वाले की टूटी बाह। हिच हिच हिच, कैसा है भाई ये तूफान, सांस को रोके जनाब और खींचे अपने कान। पेट में उठे दर्द को लिए नन्हे मुन्ने को आना, अजवाइन सौंफ का चूरन लो अब मिठाई मत खाना। हिच हिच हिच, कैसा है भाई ये तूफान, सांस को रोके जनाब और खींचे अपने कान। हिच हिच हिचकाते हकीम ने जब शाम को दवा खाने पर लगाया ताला, गली में खड़े उनके मरीजों की कतार ने उन्हें बड़े अचंभे में डाला। रंग बिरंगी थालियां हाथों में लिए कर रही थी दावा, यही है सबसे अच्छा नुस्खा ए दादी का वादा। मछली वाली ने सजाई थी तश्तरी कमाल, भुनी मछली मसाले वाली एकदम सुर्ख लाल। सोडा वाले ने मिलाया था सोडा बहुत खास, बुलबुले वाला और साथ में अनारी मिठास। मिठाई वाला हजीर था के लिए चोट का एक टोकरा, गले में अटकी हिचकी के लिए खस्ता मीठा टोटका। सब्जी वाली लाया था 7 किलो भर ताजा करेले, किसी बहाने अटका हुआ बुदबुदा बाहर तो निकले। कौन सा इलाज बेहतर है, जब तक तय होता यह मुद्दा, कहीं से आ खड़ा हुआ एक भूत उछलता कूदता। मछली वाली चिल्लाई, सोडा वाला डर से उछला, हिच हिच हकीम साहब के गले से जोर से निकला। हकीम ने जब खींची चादर, भूत जरा चौंका, मुन्ना खड़ा रह गया वहीं हक्का बक्का। बदमाश कहीं का, अब मालूम हुआ तरकीब थी ये किसकी, अम्मा कहती कि डराने से पक्का भाग जाती है हिचकी।
मगर हकीम साहब अचानक गायब कहाँ हो गए। अभी तो यहीं खड़े थे, पता नहीं कहाँ छिप गए। देखा सबने जब उनके घर के खुले दरवाजे के पार हकीम साहब का परिवार बैठा हुआ था, नीचे चौकड़ी मार। दिल पर रखकर हाथ हकीम साहब बोले, शुक्रिया, अंदर आइए, इफ्तियार का वक्त बस आ ही गया। मानो सब पहले से जानते थे कि अब क्या होगा यार। बैठ गए झटपट सब मिठाई और सब चटाई के आर पार। बेगम, फारिया और रहीम ने कप और प्लेट लगाए और सबके हाथ थोड़े थोड़े खजूर पकड़ाए। फिर पूरब से जैसे ही अजान सुनने में आई, पकवानों की दावत उड़ाने में किसी ने देर ना लगाई। शुक्र है हिचकियों ने पीछा छोड़ा हकीम का, चेहरा फिर क्यों बिगड़ा जैसा खाया कौर नीम का। अरे नहीं, लगता है बुदबुदा दोबारा अटका है, शायद लगने लगा कि हिचकी से बड़ा झटका है। सांसें थमी, सब देखते रहे। हकीम साहब के मुंह से निकली एक बड़ी सी, भयंकर सी डकार। तो ये थी हकीम साहब की बड़ी सी डकार, हिचकी नहीं डकार। तो कैसी लगी आपको ये कहानी?